zeros, I count 'em. एक्सक्यूज मी, आप टिकटॉक बनाते हो ना? हाँ जी। मैं लाइक करता हूँ। थैंक यू। वीडियोस को नहीं, आपको। तुमसे मिलके दिल का है जो हाल क्या कहे, हो गया है कैसा ये कम। सुन, एक बात बोलूं, अगर तू मेरा नसीब है ना, अगर तू मेरा नसीब है तो बहुत खुश नसीब हूँ मैं। जानू, अपने मोबाइल का पासवर्ड बताओ। पहले चुम्मा दे। अबे बेवकूफ औरत, पहले चुम्मा दे, ये पासवर्ड है। जब देखो जब चुम्मा चाटी। अरे ओए, तू गाड़ी कैसे चला रहा था? अच्छा, और बाइक कैसे चला रहा था? स्लोली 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 स्लोली। और तू कैसे चल रहा था? ओ माई मेरी क्या फिक्र तुझे, क्यों आंख से दरिया बहता है। तू कहती थी तेरा चांद हूँ मैं, और चांद हमेशा रहता है। भाई तेरा तो इसे ब्रेकअप हो गया, अब क्या करोगे? जिसने मेरा दिल तोड़ा है उसको सबक सिखाएंगे, ब्रेकअप पार्टी मनाएंगे, गर्लफ्रेंड नहीं पटाएंगे, ठीक है। मेरी राम कली मैं तुझ पे दिल जान से मरता हूँ, लेकिन ये सच है तेरे भाई से डरता हूँ। भाई 1 मिनट बोतल पकड़ना। हाँ भाई, हाँ डॉक्टर के पास जा रहा हूँ, टॉयलेट चेक कराने, बोतल में ले रखा है। क्या हो गया भाई? यार ये क्या बात? मिली हो तुम मुझको बुरे नसीबों से, फंसाया है मुझको अच्छी तस्वीरों से। जो लड़कियां दाढ़ी वाले लड़कों को पसंद नहीं करती, उनके लिए शेरों के साथ सिर्फ शेरनियां जचती है, बकरियां नहीं। एक्सक्यूज मी, मेरे को आपका 2 मिनट मोबाइल मिलेगा? मेरा मोबाइल स्विच ऑफ हो गया, अर्जेंट कॉल करना है। हेलो, हाँ चुड़ैल, अबे उठा लिया तूने मेरा फोन? नहीं, मेरे नंबर से तो तू फोन ही नहीं उठा रही थी। नहीं, मेरे को तेरे साथ रहना ही नहीं है अब, मैंने तो नई गर्लफ्रेंड बना ली, उसी के साथ खड़ा हूँ मैं। ये आपका नंबर दो मेरे को अब। आप मेरी नई गर्लफ्रेंड बने हो ना? अरे तो मैंने आपके चक्कर में उससे ब्रेकअप कर लिया। ओए सुन, जब तक जिंदा हो ना बात कर लिया कर, क्योंकि मुझे भी पता है मिट्टी में सोने के बाद ना तो घर वाले भी भूल जाते हैं। एक्सक्यूज मी, आप जल्दी इधर से भाग जाओ। क्यों? क्योंकि मेरे दोस्त बोल रहे हैं कि मुझे यही भाभी चाहिए। सच्चिया मोहब्बत और नहीं हो। यार जी तो चाहता है तेरे हाथ चूम लूं। क्यों? कमीने मेरे होठों पे जहर लगाए क्या? बादल गरजे तो तेरी याद आती है, सावन आए तो तेरी याद आती है, बारिश की बूंदों में तेरी याद आती है। मालूम मेरी अम्मा, तुम्हारी छतरी मेरे पास है, बार बार पूछ के बेइज्जती नको करो, लाके दे देता हूँ। हेलो, हाय। कहाँ पर हो? यार घर पे ही हूँ, काफी बीमार हूँ। अच्छा चलो ठीक है, ध्यान रखना अपना। ओके बाय। तेरा मन पड़या। अरे बहन जी, अल्लाह के नाम पे कुछ दे दो। हाँ भैया, ये लीजिए। ठीक है। अरे कहाँ जा रहे हो? जाते जाते दुआ तो देते जाओ। अरे मोटी, इतनी बड़ी गाड़ी में तो बैठी है, अब क्या हवाई जहाज में बैठेगी? क्या बोला तूने? दे मेरे 10 रुपए वापस दे।
सुनो जी। हाँ जी बोलो, क्या बात है? एक बात बताओ, शादी में दुल्हन को घूंघट में क्यों रखा जाता है? अबे यार, शादी में दुल्हन को घूंघट में इसलिए रखा जाता है ना, ताकि किसी के मुंह से ये ना निकल जाए, अबे ये तो मेरी वाली है भाई। प्यार करती हो मुझसे? करती हूँ, अमीर नहीं हूँ तुम्हारी तरह, जानती हूँ, फिर भी सोच लो। सोचना क्या, अब तो हो गया। अगर तुझे मेरा प्यार अच्छा नहीं लगता तो मुझे भी तेरी नफरत अच्छी नहीं लगती। अगर तुझे मेरी खुशी नहीं पसंद तो मुझे भी तेरा गम नहीं पसंद। अगर तुझे मेरे साथ होने से तकलीफ होती है तो मुझे भी तेरे ना होने से तकलीफ होती है। भाई साहब, यहाँ पे कोई इंजीनियरिंग कॉलेज है? हाँ बिल्कुल, गो स्ट्रेट एंड टेक अ राइट, टेक अ लेफ्ट, देन यू विल गेट इंजीनियरिंग कॉलेज। ओके ओके, थैंक यू। लेकिन भाई साहब, आप काफी पढ़े लिखे लग रहे हैं वैसे। अरे भाई, मैंने अभी उसी कॉलेज से इंजीनियरिंग करी है। तुम्हें कोई तकलीफ? तकलीफ हमें नहीं है, फिर तकलीफ मेरे आदमी को है। तुम शादीशुदा हो? हाँ। लाइन लगाना बेकार। बाल बच्चे हैं? अभी नहीं। चलेगी। घर वाले क्या कहेंगे, दुनिया वाले क्या कहेंगे, ये कहकर कभी उस इंसान का हाथ मत छोड़ देना जिसके लिए तुम पूरी दुनिया हो। Subscribe now and press the bell icon.